Now let's see the second part of the story, Saving the Birds. The three men, as they passed, looked down and saw the little birds fluttering in the cold, wet grass. Now what has happened? The three men, as they passed, they looked down. अब वो look down क्यों किया? Because they were riding on a horse, they were sitting on a horse, so they are at a upper level, and so अपन ऐसे जैसे नीचे देखते हैं ना झांक के, तो वैसे they looked down and saw the little birds fluttering in the cold wet grass. तो उन्होंने देखा कि अच्छा यहाँ है क्या, यहाँ गिरे हैं birds, अच्छा wet grass में पड़े हैं. They saw Mother Robin flying about and crying to her mate. उन्होंने बच्चे भी देखे नीचे गिरे हुए, उसके बाद उनके ऊपर फ्लटरिंग पंख फड़फड़ा के घूमती हुई रॉबिन बर्ड को भी देखा, और वो क्राइंग टू हर मेट, माना वो चिल्ला चिल्ला के, क्राइंग माना रोना नहीं, यहाँ क्राइंग मतलब चिल्लाना, क्राइंग टू हर मेट मतलब जो बच्चों के जो दूसरा मेल रॉबिन बर्ड था, ये मम्मा रॉबिन बर्ड थी, वो पापा रॉबिन बर्ड थे, तो उनको वो आवाज़ दे रही थी कि आ जाओ, यहाँ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है. Then they rode on, talking and laughing as before. Ride का past tense होता है road, so rode on. They went on, talking and laughing as before. As before ऐसा क्यों कहा गया है? Because इतनी बड़ी situation आई थी, वो situation मदद मांग रही थी, वो situation ऐसी नहीं थी कि देख के अनदेखा करके आगे चले, लेकिन वो चीज़ का इन लोगों के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, कोई असर नहीं पड़ा, वो चले गए और वापस से हंसी मजाक भी चालू हो गया. मतलब उन्होंने कोई कॉग्निजेंस ही नहीं लिया कि अरे इतना बड़ा किस्सा हो गया है. इन अ फ्यू मिनट्स दे हैड फॉरगॉटन अबाउट द बर्ड्स. इन द फ्यू मिनट्स जैसे वो आगे गए, दे हैव टोटली फॉरगॉटन अबाउट द बर्ड्स. कुछ क्योंकि कंसर्न फील किया ही नहीं ना, कोई चीज़ के बारे में अगर हम कंसर्न फील करते हैं, then we act upon it, but they did not feel any concern. They were insensitive, they were careless, they were hard-hearted, kind-hearted थोड़ी थे वो. But the fourth lawyer the fourth lawyer whose name was Abraham Lincoln stopped. देखो, the fourth lawyer whose name was Abraham Lincoln stopped. He got down from his horse and very gently took the little ones up in the big warm hands. Now what has happened? The fourth lawyer. What was the name of the fourth lawyer? Abraham Lincoln. So he stopped. He got down from his horse. He got down from his horse and he picked the birds up into his warm hands, into his big hands. आप सोचो, बहुत छोटे छोटे होते हैं. रॉबिन का बर्ड पहले याद करो, फिर उसके एग्स कितने होंगे वो याद इमेजिन करो, और उसके बाद उसमें से निकले हुए बच्चे कितने छोटे छोटे होंगे. और अब्राहम लिंकन, तो उन्होंने क्या कर लिया, उन्होंने वो अपने हाथों में ले लिया. लिटिल वंस अप इन हिज बिग वार्म हैंड्स. नाउ लिटिल वंस क्यों कहा है? बिकॉज दे आर द स्मॉल बर्ड्स, दे आर द यंग वंस, दे आर द लिटिल वंस. ओके, दे डिड नॉट सीम फ्राइटेंड. अब देखो, उनको कोई डर नहीं लग रहा था. दे वर नॉट एट ऑल स्कैर्ड. उनको कोई क्योंकि डरे तो वो थोड़ा सा कुछ करेंगे, है ना, लेकिन नथिंग, एज इफ दे वर नोइंग कि हमें तो हमारे तारणहार आ गए, हम बच जाते अब, राइट. बट चिर्प्ड सॉफ्टली, बहुत सॉफ्टली उनका जो नॉर्मल चिर्पिंग चल रहा था वो चल ही रहा था. एज इफ दे न्यू दे वर सेफ. एज इफ इतने नन्हे मुन्ने बर्ड्स, बेजुबान बर्ड्स, लेकिन वो हाथ के वार्मथ से, अपनी मन की भावनाओं से अपना स्पर्श फील होता है, राइट. सो दे वर नोइंग एज इफ कि दे आर वेरी सेफ. नेवर माइंड माई लिटिल फेलोज, आई एम गोइंग टू पुट यू इन टू योर ओन कोजी लिटिल बेड. सो वॉट डिड अब्राहम लिंकन सेड? नेवर माइंड, आई एम गोइंग टू माई लिटिल फेलोज. नाउ सी व्हाट अ बिग थिंग. वी आर ह्यूमन बींग्स, बट अब्राहम लिंकन उनको क्या बोल रहे हैं? यू आर माई फ्रेंड, डोंट वरी. My little fellows, I'm going to put you into your cozy little bed. माना कहाँ? cozy little bed किसके लिए यूज़ किया है? Come on. Yes, it is used for the nest. Very nice, very good.
Now next part. So fluttering, sound of wings beating. Fluttering, FLUTTERING, sound of wings beating. Okay, now Abraham Lincoln क्या करने वाले हैं? You can see the all three are moving. They have gone and Abraham Lincoln has taken up the bird. और यहाँ पर वो ऊपर देख रहे हैं कि कहाँ है इनका घर. Now, then he looked up to find the nest from which they had fallen. So what happened? He looked up. Nest usually birds कहाँ पर बनाते हैं? Up on the trees. So he looked up to find the nest from which they had fallen. It was high, much higher than he could reach. It was actually on a height. Birds usually height पे ही घोंसले बनाते हैं, नहीं तो बिल्ली या कोई बाकी क्या के वो बच्चों का शिकार कर सकते हैं. But Mr. Lincoln could climb. He had climbed many trees when he was born. वो अभी वकील बने हैं, अभी he is a lawyer right now. But during his childhood days, he had already climbed many trees. So वो बचपन की आदत यहाँ पे उनके काम में आ गई. He put the birds softly one by one into the warm little home. Now what did he do? Very softly, very gently, very delicately, he put all the birds into their nest, into their warm little home. The two baby birds were there. They had not fallen out. अब क्या हो गया था? दो गिर गए थे और दो ऑलरेडी नेस्ट में थे. All cuddled down together and were very happy. All cuddled down together. एक साथ आ गए वापस और उनको बहुत ठंडी लगी रहती, क्योंकि आपने अगर बर्ड्स के बच्चों को देखा होगा तो एक्चुअली उनके ऊपर उनके फेदर्स आने को बहुत टाइम लगता है. इमीडिएटली फेदर्स नहीं, जैसे नंगे पुंगे टाइप्स दिखते हैं, वो हाथ दिखते और सब दिखता उनका, लेकिन ऐसे फ्लैश टाइप्स दिखते हो. फेदर्स बाद में आते हैं उनको. तो एक बार क्या हो गया था, अपने ही स्कूल में एक बर्ड ने नेस्ट बनाया था और हम सब बच्चे मिलके और इवन मैं, तो डे 1 से हम देख रहे थे कि कैसे क्या. तब ये चीज़ हमें समझ में आई कि वो जब बहुत छोटे होते हैं ना, आंखें भी शायद से खुलते नहीं है, वो आंखें बड़ी बड़ी दिखती है और बाकी पूरे से नंगे पुंगे टाइप सी होते हैं. हाँ, तो और धीरे धीरे फिर उनको वो फेदर्स आना, वो सब चीज़ें होती है. ओके, और उड़ भी जाते हैं फेदर्स आने के बाद. तो दे वेर वॉट, दे ऑल कडल्ड डाउन टुगेदर, एक मेरे को चिपक गए एंड वे आर वेरी हैप्पी. बराबर है ना, वेट ग्रास में गिरे थे, ठंडी लग रही थी, मम्मी भी नहीं दिख रही थी, और अभी एकदम कहाँ चले गए? उनके सेफ होम में चले गए. Soon the 3 lawyers who had ridden ahead stopped at the spring to give their horses water. अब यहाँ क्या हो गया? वो जो 3 आगे चले गए थे lawyers, they stopped at a spring. देखो spring मतलब पानी, यहाँ पे spring season नहीं है. यहाँ पे spring मतलब ऐसे कुछ छोटे छोटे पानी के कुंड होते हैं जहाँ पे ये हॉर्स या जैसे पानी पीने की जगह होती है. रिडन अहेड, अब अहेड क्यों बोला है? क्योंकि अब्राहम लिंकन पीछे है और वो आगे चले गए हैं. स्टॉप्ड एट अ स्प्रिंग टू गिव द हॉर्सेस वाटर. टू गिव द हॉर्सेस को क्या कर, हॉर्सेस को पानी देने के लिए. हॉर्सेस भी थक जाते हैं और उनको भी थोड़ा आराम लगता है. ओके, वेयर इज़ लिंकन? आस्क्ड वन. वेयर इज़ लिंकन? अरे हम तो 3 लोग ही हैं, हम भी पूछते हैं ना, वेयर इज़ लिंकन? ऑल वेर सरप्राइज टू फाइंड दैट ही वॉज नॉट विद देम. ऑलवेज सरप्राइज, बातों में इतने मगन हो गए थे कि दे वर नॉट नोइंग. डू यू रिमेंबर दोज बर्ड्स? वेरी लाइकली ही हैज स्टॉप्ड टू टेक केयर ऑफ देम. सो मिस्टर स्पीड ने क्या कहा? डू यू रिमेंबर दोज बर्ड्स? इन्होंने तो मतलब भूल तक गए हैं. इनसेंसिटिविटी में बोली ना, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है ना, उनको वो चीज़ मन ही मन खाए जा रही है ना, वो सिंगल थॉट दे रहे वो चीज़ के पीछे. सो ऑल वेर वेरी सरप्राइज टू फाइंड दैट ही वॉज नॉट देयर. तो इन्होंने क्या कहा कि वो वही क्या हो गए होंगे, वो रुक गए होंगे. डू यू रिमेंबर दोज बर्ड्स? मिस्टर स्पीड सेड, वेरी लाइकली दैट ही हैज स्टॉप्ड टू टेक केयर ऑफ देम. इन फ्यू मिनट्स मिस्टर लिंकन जॉइंड देम. क्या हो गया? बहुत उसके बाद लिंकन आ गए. ही शूज़ वेर कवर्ड विथ मड. ही हैड टॉर्न हिज कोट ऑन द थॉर्नी ट्री. अब क्या हो गया? सून ही केम फ्रॉम बैक साइड एंड हिज शूज़ वेर कवर्ड विथ मड. क्योंकि वो देखो हॉर्स से नीचे उतरे भी, है ना, नीचे बहुत कीचड़ था, वेट ग्रास था. अब सोचो अगर नीचे इतनी मिट्टी गीली है तो वो बर्ड्स के क्या हाल हुए होंगे. और यूजुअली स्प्रिंग सीजन में बारिश नहीं होती है,
यूजुअली स्प्रिंग सीजन में बारिश होती ही नहीं है, लेकिन ऐसे में अचानक आई हुई बारिश से क्या हो गया था, वो बर्ड्स क्या हो गए थे, वो गिर गए थे नीचे. सो ही कोट वॉज टॉर्न, क्योंकि वो जो झाड़ था जिस पे वो नेस्ट था, दैट वॉज अ थॉर्नी ट्री. एंड हेलो अब्राहम, वेयर हैव यू बीन, आस्क्ड मिस्टर हार्डिन. हार्डिन ने क्या बोला, हेलो, कहाँ थे. आई स्टॉप्ड अ मिनट टू गिव दोज बर्ड्स टू देयर मदर्स, ही आंसर. देखो, उन्होंने ये नहीं बढ़ाई नहीं मारी कि मैं गया फिर मैंने वो, नहीं. what did I do? I stopped for a minute to give those birds to their mother. Well, we always thought you were a hero. Now we know it. Now Mr. Speed क्या कह रहे हैं, हाँ हाँ हमें तो पता ही था तुम तो हीरो ही हो, बट लेकिन अभी हमको पता चला, हमने विचार किया था लेकिन अब हमको पता चला. एंड ऑल ऑफ देम लाफ्ड हार्टीली, उन्होंने मजाक उड़ाया, जोर जोर से ठहाके लगा के हंसने लगे वो. They thought it is so foolish that a strong man should take so much trouble for some worthless young birds. उन्होंने क्या सोचा कि it is foolish यार, it is foolish कि इतने बड़े strong man और वो मर भी जाते थे तो क्या फ़र्क पड़ रहा था. So they laughed heartily, loudly. Heartily means loudly. Gentlemen, आओ देखो, वर्थलेस यंग बर्ड्स, किसी की जान वर्थलेस हो सकती है, कोई भी बर्ड की. हाउ कम, अपनी जान की कीमत है तो सामने जो बर्ड है उसकी जान की कोई कीमत नहीं है क्या. इसलिए सुने का वर्थलेस माना ऑफ नो वैल्यू, बराबर है ना, बर्ड है ना वो, उनके हिसाब से. जेंटलमैन, सेड लिंकन, आई कुड नॉट हैव स्लेप्ट टू नाइट इफ़ आई हैड लेफ्ट दोज हेल्पलेस लिटिल रॉबिन्स टू पेरिश इन द वाइट ग्रास. इन्होंने सीधा सीधा क्या कहा, भले वर्थलेस होंगे आपके लिए, लेकिन उन्होंने ऐसा बोला नहीं, उन्होंने ऐसा नहीं बोला. उन्होंने क्या बहुत पॉजिटिव आंसर दिया. जेंटलमैन, आई कुड नॉट हैव स्लेप्ट टू नाइट, मैं सो ही नहीं सकता था, इफ़ आई हैड लेफ्ट दोज हेल्पलेस लिटिल रॉबिन्स टू पेरिश इन द वेट ग्रास. मैं अगर उनको मरते छोड़ देता था वहाँ पर वेट ग्रास पे, तो मैं आज की रात सो नहीं पाता था, बिकॉज दैट इज़ नॉट अ वर्थलेस थिंग फॉर मी. आई केयर फॉर ईच एंड एवरी लाइफ. ओके, so this is a very sensitive story, and children, even you should also be so sensitive. Now write these words heartily, loudly into your vocabulary. Worthless, of no value, and perish means to die, and perish means to die. Okay, so here we have finished, and this story is written by James Baldwin. In the next video we are going to see about James Baldwin. So children, you read this story, you learn this vocabulary, and then you also be sensitive just like Abraham Lincoln. क्योंकि ये 16 प्रेसिडेंट वो थे, लेकिन वो ऐसे ही नहीं बने. ये कुछ ऐसे हमारे अंदर जो अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ होती है ना, वो हमें बना देती है.